أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امام حسین علیہ السلام فور عالمی چینل کربلا مقدسہ کے آن لائن ٹرانسمیشن پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور ہمارے جتنی بھی نشریات ہیں ان کو آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں جادو ٹی وی، روکو ٹی وی، امازون فائر ٹی وی اور ایپل ٹی وی کے ذریعے سے منجی عالم بشریت حضرت امام زمانہ علیہ السلام کے عنوان سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور اس سلسلے میں ظاہر سی بات ہے کہ موضوع نہایت ہی وسیع ہے اور اس وسیع مضمون میں کسی جگہ سے بھی آپ بحث کر سکتے ہیں اور اتفاقاً اس موضوع کے اوپر بہت ساری کتابیں بھی لکھی جا چکی ہے معرفت امام زمانہ علیہ السلام کے عنوان سے اور کافی سارے مقالات علمی بھی لکھی جا چکی ہے تو اس میں ہماری کوشش یہ رہتی ہے کہ جو دور کی ضرورت ہے جو اس دور میں مومنین کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ کچھ مطالب کو سمجھ لیں اور اس کو جان لیں تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ انہی سوالات کو انہی کے اوپر ڈسکس کریں اور اس کے لیے علماء کو بھی دعوت کرتے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ اس کار خیر میں شریک ہوتے ہیں اور ان کی رائے لینا بھی ضروری ہے تو بہرحال بندہ حقیر بھی کوشش کرتا ہے کہ کچھ نہ کچھ جو مطالب ہے جو وقت کے مطابق اس کے اوپر گفتگو کی جائے البتہ یہ ذمہ داری سب سے زیادہ ذمہ داری خود مومنین کی بھی ہے کہ وہ بھی اس موضوع پر نہایت ہی دقت رکھیں اور کوشش کریں کہ کسی نہ کسی حد تک اپنے مطالعات کو رکھے چونکہ ظاہر ہے کہ دور غیبت ہے غیبت کبرا اور اس کے بعد جو دور آنے والا ہے جو کہ اللہ کا وعدہ ہے اور اس کی بشارت جو ہے ائمہ اطہار علیہ السلام نے اپنے ادوار میں دیے ہیں کہ حضرت مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا بلکہ یہاں تک کہ شیعوں کی کتابوں سے ہٹ کر بھی تسنن کی کتابوں میں بھی اس کے تذکرے ملتے ہیں کچھ اختلافات کے ساتھ لیکن بہرحال جو کلی طور پہ ایک بحث ہے وہ کوئی شک نہیں امت مسلمہ جو بھی مسلمان ہونے کا دعویٰ کرے گا وہ اس حضرت امام مہدی علیہ السلام کے وجود کا قائل ہے کہ آخری زمانے میں یہ ظہور فرمائیں گے بلکہ اگر دیکھا جائے تو بحث جہاں تک منجی کی ہوتی ہے تو منجی پر غیر مسلمان بھی کافی ساری فرق اس پر بہرحال متفق ہیں تو بہرحال آج ہمارے جو مہمان ہیں جن سے انشاءاللہ آج گفتگو کریں گے مولانا سید صفدر حسین زیدی صد جون پور سے قبلہ نے ہمیں جوائن کر لیا ہے انشاءاللہ العزیز ان سے گفتگو کا سلسلہ جاری کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور میری طرف سے تمام سامعین کو بھی میں سلام عرض کرتا ہوں اور اس امید کے ساتھ کہ امام زمانہ تمام مومنین کی پریشانیوں کو دور فرمائیں گے الہی آمین قبلہ ہم بھی امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ کی طرف سے اور تمام امام حسین علیہ السلام چینل کی طرف سے اراکین کی طرف سے آپ کے نہایت ہی شکر گزار ہے کہ آپ نہایت ہی مصروفیات کے باوجود یہاں تشریف لائے اور مومنین کے لیے انشاءاللہ العزیز آپ حاضر ہوئے تاکہ کچھ نہ کچھ بہرحال جتنا ہو سکے آپ کے علم سے استفادہ کر سکیں یہ آپ حضرات کی بزرگواری ہے مجھ جیسے کم علم کو اس سلسلے میں دعوت دی خدا بند عالم بہرحال ہمارے ٹوٹی پھوٹے لفظوں کو قبول فرمائے اور دلوں میں اس کا اثر پیدا کرے الہی آمین الہی آمین قبلہ اگر اجازت ہے تو سوالات شروع کریں تاکہ مومنین زیادہ سے زیادہ استفادہ کر سکیں بسم اللہ شروع فرمائیں جی قبلہ ہمارے پاس ظاہر ہے کہ یہ سوال مخالفین کی کبھی یہ اشکال بن سکتا ہے اور کرتے بھی ہیں اور شاید مومنین بھی بہت سارے مومنین کے ذہن میں بھی یہ سوال ہو کہ آخرکار اس دور میں چونکہ اتنے بہرحال جس طریقے سے یہاں پہ ظلم و جور ہے مشکلات ہے تو کیوں حضرت امام زمانہ علیہ السلام تشریف نہیں لا رہے اس پر اگر آپ وضاحت فرمائیں تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کا وجود اور ان کا پردہ غیب میں رہنا یہ تقریباً ہمارے یہاں ایک مسلمات میں سے عقیدہ ہے اور یہ بھی ایک مطلب ناقابل انکار حقیقت ہے کہ اللہ نے پوری دنیا کو
वो आलम जो हम देख रहे हैं, वो दुनिया जो हम देख रहे हैं, और वो दुनिया जो हम नहीं देख रहे हैं, उन तमाम दुनिया को अल्लाह ने खल्क किया है, सजाया बेशक है, और बेशक एक निज़ाम अदल के ऊपर ये कायनात चल रही है। बेशक जाहिर है कि ये कायनात जो उसने सजाया है, बनाया है, तो बिला हदफ और बिला गरज के नहीं बनाया है। यकीनन एक सबसे अहम गरज वो ये है कि इंसान उसकी इबादत करे बेशक और खुद आपस में एक अदल का निज़ाम कायम रखे। बेशक तो इस एतबार से हमारे यहाँ इमाम का वजूद ज़रूरी समझा गया, और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का वजूद इस एतबार से भी हमारे ऊपर हमारे अकायद के मुताबिक लाजमी और ज़रूरी है कि इमाम जो हमारे तशरीफ़ लाएंगे, वो उनका जो तमाम अम्बिया का जो कि गरज है उससे ज़रा मुतफावित है, उससे ज़रा हटके है। यानी अम्बिया तमाम जो आए थे वो नुफूज कानून के लिए कानून बताते गए, कानून बनाते गए, जी जिसे कहिए कि कानून को मुय्यन करना, कानून को पेश करना, और कानून को किसी सूरत से, यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कानून को पैगंबर इस्लाम ने मुकम्मल किया, और इमाम बेशक अली अलैहिस्सलाम की विलायत के ऐलान के वक्त ये ऐलान कर दिया कि दीन मुकम्मल हो गया सुभान और अल्लाह हम अल्लाह तुम्हारे दीन से राजी हो गया। बेशक तो ये तमाम अम्बिया के मकासिद थे, लेकिन इमाम का जो हमारे वक्त के इमाम है, उनका जो हदफ है वो कानून बनाना नहीं है, जी उसी कानून को नाफिज करना है, सुभान उस अल्लाह कानून को कायनात में नाफिज करना है, बेशक और उस अजीम कायनात को नाफिज करना है जिसमें हम रह रहे हैं, और जिसकी अभी जिसके बारे में कायनात के राज और रमूज और उसके हकायक और उसकी तमाम चीजों के बारे में हमारा इल्म बिल्कुल अभी, यानी समझ लीजिए कि नामालूम चीजों के मुकाबले में बिल्कुल थोड़ा है। सही यानी खुद असरारे कायनात से हम बिल्कुल वाकिफ नहीं हैं। वो दुनिया की जो पूरी तौर पर असरार और राज और तमाम अल्लाह की कुदरत का कसीदा पढ़ने वाली है, जितना ज्यादा उसके राज और रुबूज सामने आते जाते हैं, उतना ही ज्यादा और ज्यादा खुदा की कुदरत के ऊपर यकीन होता जाता है। उस दुनिया की अभी हकीकत से हम वाकिफ नहीं है। जाहिर है यकीन कि इतनी बड़ी आप एक छोटा सा कमरा बनाते हैं, एक छोटी सी चीज बनाते हैं, तो अभी आप जिस स्टेशन में बैठे हुए जी हैं टीवी चैनल के, जिस उसमें तो जी इसको सजाना बनाना मुरतब करना एक वक्त लगता है, एक सामान का यकीन इकट्ठा होना। अल्लाह ने इतनी बड़ी दुनिया बनाई है, बेशक अच्छा ऐसा नहीं कि इस दुनिया को फना कर दे फौरन, बेशक तवज्जो फरमा रहे हैं, जी इस दुनिया को जब तक के उस खालिक की बनाई हुई सनात से हम आगाह नहीं होकर के उसके आगे सजदा रेज नहीं होते हैं, उस वक्त तक वाकई खालिक की खिलकत का मकसद खत्म होगा। अल्लाह अकबर खालिक का खिलकत का मकसद ही नहीं वाज होगा। बिल्कुल तो अब आप देखें, पैगंबर का जमाना हो या दूसरे अंबिया हो, सबके सब अपने अपने जमाने में रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि सबके सब एक खुदा के मानने वाले हो जाए, सबके सब अदालत को कबूल करने वाले हो जाए, सबके सब जुल्म के मुखालिफ हो जाए। ये खाब, ये बात जो है आखिर में इमाम के ही जहूर के बाद होगी। सुभान अल्लाह तवज्जो फरमा रहे हैं, जी तो जी बिल्कुल इमाम के जहूर ही का ऐसा ऐसा यानी जहूर का मरहला है कि जिसकी जरिए से अल्लाह की तख्लीक कायनात, या उसमें बंदों को शुमार कर लीजिए, तख्लीक इंसान की खिलकत का मकसद पता चलेगा कि हाँ किस लिए पैदा किया है। तो अभी तो सुभान वो जाहिर अल्लाह है कि वो उस दिन का इंतजार करना है, और मैं बेशक तो समझता हूँ कि जो कुन फयकून का मालिक अल्लाह है, उसने भी अपने इस बंदे को भेज करके वो भी मुंतजर है कि सुभान वो दिन अल्लाह आए जिस दिन हम कायनात को देखें कि सबके साथ अदलो दाद से भरी हुई है, जुल्म से अलग है। तो बेशक इस एतबार से हमारा अकली और फितरी, ये हमारा क्या कहते हैं, यानी मुतालिबा और जरूरत है कि अगर किसी चीज को किसी ने पैदा किया है, तो जब तक उस पैदा की हुई चीज से उसका मकसद और हदफ ना मिल जाए, तब तक ना कलम पैदा किया किसी ने, कलम इजाद कर दिया बेशक बजाय कलम से लिखने के, सब लोग खिलाल कर रहे हैं, जी दांतों को साफ कर रहे हैं, जी मिट्टी खोद रहे हैं, तो कलम का खिलकत का मकसद नहीं हल हुआ। बिल्कुल
कलम की खिलकत का मकसद ये कि उससे लिखा जाए, जी उससे तहरीर लिखी जाए, उससे बिल्कुल बातें लिखी जाए। कलम बेशक का ये मकसद है, कलम से मिट्टी खोदने के लिए थोड़ी रखा गया है, बिल्कुल ऐसे कलम से कोई और दूसरा काम करने के लिए, इस तरह का काम करने के लिए नहीं रखा गया। यकीनन उसी तरह से कायनात को जिस हदफ के तहत अल्लाह ने बनाया है उसका सीधा सीधा हदफ है बेशक कि उस हर कायनात पूरी दुनिया उसका कसीदा पढ़ रही है। अभी हम समीय व बसीर खुदा के समीय बसीर की जो सिफत है और उसने हमको कहा है कि हमने तुम्हें सुनने वाला और देखने वाला बनाया है, अभी न हमारी आंखें खुली हैं सलीके से और न हम सुन पा रहे हैं। बोल तो पूरी दुनिया रही है बिल्कुल, लेकिन हम उसे सुन नहीं पा रहे हैं। हमारी समात और बसारत को वो अदल गुस्तर, वो दाद गुस्तर जिसे इमाम जमाना के नाम से हम जानते हैं या दुनिया के तमाम मजाहिब मुंजिए बशरियत के नाम से जानती है, वो आएगा तो उसकी बुनियाद के ऊपर जब पूरे तवाजुन के साथ कायनात हो जाएगी, हर गिजा खाना पीना रहना सहना जिंदगी, तो उस वक्त हमें लगेगा कि हाँ दुनिया में खुदावंद आलम की अजमत और वाकियत हर शगुफे से, हर कली से, हर पेड़ से, हर पौधे से, जर्रात जमीन से, जर्रात आसमान से सबसे नुमाया होगी। तो हमारे हमारे सज्जे उसके बारगाह में झुकेंगे। तो इस तरह की कैफियतें यकीनन तो हमारी जरूरत है अकली तौर पर कि हम इमाम के कोई इमाम हमारा रहे, कोई हमारी निजात के लिए कोई वक्त, और अल्लाह के खिलकत का मकसद हल करना है। जैसे ये इमाम के जुहर के सिलसिले में इमाम क्या कहते हैं मुखालिफिन का कहना, मुखालिफिन तो जरा से पूछिए, मुखालिफिन अकल रखने वाला कुछ भी एतराज कर रहा है, कर सकता है। जो सो रहा है उसके लिए दिन भी रात है, बिल्कुल सोने वाले के लिए कोई बात ही नहीं है, वो समझेगा कि दिन रात हो गई, दिन को रात ही हो रही है जी। तो अकल खुली नहीं है, बहुत सी चीजों का इनकार कर देते हैं। पहले किसी चीज का जैसे हमारे यहाँ हमने ये देखा कि बहुत से लोग शुरू में 100 बरस पहले किसी चीज के छपने और तबात के इनकारी थे, साहब छपना नहीं चाहिए, चीज छपेंगी तो ठीक नहीं होगा, इत्तबात ठीक नहीं है जी। तो हमारी अकल महदूद होने की वजह से मुखालफत पैदा होती है, मुखालफत की जाती है, लेकिन अकल ही मुतमइन करती है जी। अकल ही मुतमइन करती है इंसान को, और अकल के एतबार से आदमी समझ लेता। और रवायात भी बेहिसाब और बेशुमार है इस सिलसिले में कि हाँ अल्लाह की खिलकत का क्या मकसद है, जालिम को उनके जुल्म के किफर किरदार तक पहुंचाया जाए, बता रहा था कि बेशुमार रवायतें हैं। और मैंने जो आपके सामने अर्ज की वो रवायत की रोशनी में अर्ज की जी, बिल्कुल बिल्कुल। अब आप अगर मुतमईन हो तो दूसरे सवाल पर जी। किबला बहुत ही बेहतरीन तरीके से जी जी किबला। एक किबला हमारे पास और ज़ाहिर मोमिनीन भी हमारे पास ज़ाहिर के जो व्हाट्सएप पे और दूसरे ज़राए से हमें मैसेज करते हैं, तो एक सवाल हमारे पास काफ़ी तकरार हो चुका है, वही आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ कि क्यों इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़हूर का वक्त मुअय्यन नहीं हुआ। यानी हमारे पास कोई रिवायत नहीं है कि सरीहन ये वाज़े हो कि इमाम मसलन फलां साल को फलां दिन को ज़हूर फरमाएंगे। इस पे अगर आप थोड़ी रोशनी डालें आज। कुरान के एतबार से पैगंबर के कौल की रोशनी में अगर कोई भी ये कहता है कि फलां वक्त इमाम ज़हूर करेंगे तो वो गलत है कहता है जी। कज़बल वक्कातून, बेशक इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि झूठे हैं वो लोग जो वक्त को मुअय्यन करते हैं। बेशक इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो लोग झूठे हैं बेशक कि जो इमाम के वक्त को मुअय्यन फरमा रहे हैं। तवज्जो फरमा रहे हैं जी, इमाम का वक्त मुअय्यन, ये हत्ता कि रवायात और अहादीस, चूंकि ये इमाम या नबी या जो भी है ये सबके सब अल्लाह के नुमाइंदे हैं ना जी। बेशक अल्लाह के कारमंद जिसे कह लीजिए, अब यहाँ बिला उजरत कारमंद है और वो क्या कहते हैं अल्लाह की तरफ से मुय्यन है तो वो कारमंद है। अब जाहिर है कि जैसे अब आप बैठे हुए हैं टेलीविजन के पास, आप हमसे इंटरव्यू ले रहे हैं, आपको पता नहीं जो आपका मालिक है, जो आपका हेड है, अचानक उसका फोन आया कि साहब आप इसको बंद कीजिए, दूसरा चलिए वहां ज्यादा जरूरी काम है, तो अब आपको ये पता नहीं हुआ कि अचानक ये ऑर्डर आपके पास आ गया। यकीनन
तवज्जो कर रहे हैं ना जी जी आप। अच्छा, चूंकि आप सिर्फ इसी शोबे के मालिक हैं कि जब आप देख रहे हैं कि इंटरव्यू लें और बताएं लोगों को जी इसी तरह से, लेकिन जो आपका हेड होगा, जो आपका इंचार्ज होगा, उसके पास बहुत से मसाइल होंगे, बहुत से इससे हैवी कोई मसला सामने आएगा तो आपको 1 मिनट के लिए रोक दिया, बुला लिया, जी बिल्कुल जिसका इल्म आपको कतई नहीं था। आप तो समझ रहे थे 4:30 बजे तक हम वही यहाँ बैठे रहेंगे, जी यकीनन तवज्जो इसमें फरमा रहे जी हैं। बिल्कुल तो जितनी भी बशारतें और जितनी भी चीजें और अलामतें हैं, ये सब अलामात की हद तक हैं, जी हकीकत तक रसाई का जरिया नहीं है। बेशक बेशक तवज्जो बेशक फरमा, जी हकीकत जी तक रसाई, पूरी रवायत का निचोड़ मैं अर्ज कर रहा हूँ, रवायत बिस्मिल्लाह का निचोड़ ये है। अच्छा, दूसरी बात ये है, जी दूसरी बात यह है कि अक्ल के एतबार से भी मुअय्यन इसलिए नहीं किया गया है कि ये मुअय्यन कर दिया जाए तो आप तो 2 मिनट उसी, जैसे कहा जाएगा कि फला लोग मेहमान आने वाला तो उस दिन नहा धो के आप बैठ जाएंगे, जी बिल्कुल ऐसी है साफ बेशक सुथरा करके मकान बैठ जाएंगे, बहुत ठीक ठाक है मेहमान, जैसे कि हमारे घरों में होता है। तो जी आप हमेशा उसी तरह साफ सुथरे रहते हैं कि नहीं रहते हैं? बेशक आपका मिजाज, आपकी फिक्र, आपका अमल हमेशा रहता है। इसके लिए अभी हमारे यहाँ ऐलान किया हमारी हुकूमत ने कि साहब, योगी साहब ने कहा कि साहब हम किसी भी वक्त किसी उस शोबे में जाके चेक कर सकते हैं, किसी भी जेल को जाके चेक कर सकते हैं। जी तो हम जाहिर है कि तमाम जेल के लोग डरे रहेंगे कि भाई हर आदमी जेल को सही रखेगा और कोशिश करेगा कि ये जब तक नहीं अराउंड कर रहे हैं तब तक तो जेल पूरा सही बना रहे ना। बिल्कुल जी तो जिस तरह से अल्लाह ने हमारे कंधों पे फरिश्तों को मुय्यन किया है ताकि आप मुतवज्जे रहे कि लिखा जा रहा है, जी आप ना समझे कि लिखा नहीं जा, उसी तरह से अल्लाह ने इसके भी वक्त को मुय्यन नहीं किया है कि आप मतलब मुतमइन रहे कि साहब फला दिन आएंगे तो हम ठीक ठाक होकर के बैठ जाएंगे। जी कबला बड़ी दलील है माशाल्लाह जी तवज्जो में है, तो ऐसा बिस्मिल्लाह नहीं था कि आप असमे अल्लाह चाहता है कि आप पैदाइश से लेकर आखिरी सांस तक इस्लामिक कल्चर, इस्लामिक फरहंग, इस्लामी निजाम से वाबस्ता रहे जिसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे दरमियान भेजा है। लिहाजा वक्त मुय्यन नहीं किया इस हाल, सिर्फ यहाँ तक की रवायतें कहते हैं इमाम जमाना को भी खबर नहीं है, अगर खबर होती तो वो क्यों दुआ करते अल्लाह से कि पालने वाले हमें भेज, जी जबर मानते हैं, जी और हम लोग क्यों दुआ करते हैं? पैगम्बरों को नहीं, किसी को भी नहीं खबर है, अकीदा है और हदीसें हैं, और एक आध जो हदीसे हैं कि हाँ किसी को खबर है तो ज़ईफ हदीसे है। अलाइम भी बस हम लोग अलाइम को मुय्यन कर सकते हैं जी लेकिन अलाइम के ऊपर भी यकीन नहीं नहीं कर रख सकते। सकते जैसे अक्सर लोग इस तरह से मतलब हम लोगों को कभी कभी वगला देते हैं दुनिया को कि फला सितारा टूटने वाला, दुनिया खत्म होने वाली, जी बिल्कुल फला चीज टकराने वाली, दुनिया खत्म होने वाली, जी अजीब कैसे बेवकूफ, और लोग डर भी जाते हैं, जी लोगों को बिल्कुल पता नहीं, अरे भाई अभी न जहूर हुआ, न रजत हुई, न इमाम आए, कुछ भी नहीं हुआ, बेशक अभी कैसे हो जाएगा, टूट जाएगी। तो ये सब एक खबरी छलावा है कि लोगों को किसी अहम चीज से जहन को फिरा देना है इस तरह की बातें। इमाम के जुहूर का वक्त मुय्यन इसलिए नहीं हुआ है ताकि हम सब के सब हमेशा बाकिरदार और बेहतरीन इंसान बने, तैयार रहे। बेशक बेशक किबला बहुत उम्दा दलील किबला, अकली एतबार से और इंशाल्लाह मोमिनीन के लिए काबिल इस्तेफादा दलील है। जी किबला एक और सवाल अगर आप इजाज़त दें तो जी, एक जो है वो ज़ाहिर है कि अभी आपने फरमाया कि हर चीज़ के लिए कोई ना कोई मकासद होते हैं, चूँकि अल्लाह सुबहाना व ताला की ज़ात हकीम है तो उनके हर काम भी हिकमत से हैं, तो आपने फरमाया कि हर चीज़ के लिए मकासद होते हैं, हर चीज़ कलम को मकसद के तहत बनाया गया है। तो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की तूलानी गैबत के जो मकासद हैं उस पर अगर आप रोशनी फरमाएं तो। भाई तूलानी गैबत की वजह एक तो मैं यूं बता दूं जी कि आप मैं मिसाल ही से समझा दूं, ज्यादा आसानी से हमारे सामीन को समझ में आ जाएगा। बिस्मिल्लाह, देखिए ऐसा होता है कि हर शहर की एक इंतजामिया होती है, जी जी म्यूनसिपल कारपोरेशन, जी जी समझ रहे हैं आप, जी बिल्कुल, जो शहर की तमाम सफाई सुथराई रोड गली सब चीज का इंतजाम करती है, और उनमें से एक बहुत बड़ा इंतजाम रहता है गलियों और सड़कों का मुनव्वर रहना, रोशनी वाला रहना, बिल्कुल तवज्जो फरमाए, ताकि रोशन रहे सड़कें, मुनव्वर रहे सड़कें और आदमी को सुकून से रहना पड़े। तो वो सारा इंतजाम कौन करता है?
वो कमेटी वाले, शहर की इंतजाम, नहीं जी शहर की इंतजामिया जिसको इंतजाम, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, हाँ हाँ जी जी बिल्कुल, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन कॉरपोरेशन जी फारसी में शहरदारी कहते जी हैं, बिल्कुल या और अरबी में क्या, बल्दिया, बल्दिया जी बिल्कुल समझ रहे हैं, जी उसके कीजिए। जिम्मे होता है। अच्छा, आप घर से निकले देखा कि आपके गली का या रोड के सामने का दो तीन बल्ब टूटा हुआ है, तो जी बिल्कुल अंधेरा था, तो आपने जाके बल्दिया में शिकायत की या नोट करवा दिया टेलीफोन के, यहाँ भाई तीन चार खंबे के बल्ब टूटे हुए, बल्दिया जी ने रख के लगा दिया, तवज्जो सही फरमाया आपने। जी। फिर उसके बाद दो तीन दिन बाद देखा फिर सब बल्ब टूटे हुए हैं, जी फिर आपने बल्दिया से जाके शिकायत की, जी बल्दिया ने फिर आके लगा दिया। जी होता क्या था, इधर बल्ब लगता था, उधर कुछ शहर के मोहल्ले के लड़के शरारती उसे ईंटें मार के तोड़ देते थे, यकीन जी बल्ब को तोड़ दिया करते थे। जी अच्छा, तोड़ दिया करते थे, या वो लोग भी तोड़ते थे जो रात के उजाले से उनका काम खतरे में पड़ता था, जी कि अगर उजाला रहेगा तो हम चोरी करने निकल रहे हैं, डाका डालने जा रहे हैं तो लोग पहचान लेंगे शक्ल, जी या हम बिल्कुल किसी के नामों से आबरू के ऊपर हमला कर रहे हैं तो हमको लोग पहचान लेंगे। जी तो इस वजह से ऐसे लोग, या बच्चे शरारत पे तोड़ते थे, ऐसे लोग उस गली और सड़क के तमाम बल्ब को तोड़ देते थे, जी समझ रहे हैं। जी और आपने शिकायत की बल्दिया से, बल्दिया लगा दिया। अच्छा, हर रोज टूटा टूटा जा रहा है, हर रोज आप बल्दिया शिकायत कर रहे हैं, तो आखिर में एक वक्त वो आता है कि बल्दिया ये कहती है कि भाई हम रोशनी के जिम्मेदार जरूर हैं, जी लेकिन आपकी भी कुछ जिम्मेदारी होती कि जरा देखे कौन तोड़ रहा है बल्ब, ये कैसे टूटा, बल्ब की तरफ तवज्जो दे, वहां हर वक्त दो पुलिस बैठा थोड़ी रहेगा, ड्यूटी दे रहेगा, यकीनन जी आपको भी बिल्कुल दरअसल देखना पड़ेगा भाई, आपको रोशनी लेना है, आपको गिरने पड़ने और ठोकर लगने से बचना है, जी आपको टकराने से बचना है, आपको उलझावे से बचना है, आपको परेशानी से बचना है, तो आपकी भी ड्यूटी बनती है कि जरा नजर रख रहे हैं कि आखिर ये कौन तोड़ रहा है, क्या है। ऐसा थोड़ी कि सिर्फ वो बल्ब रोशनी देता रहे और आप अपने घर में बैठे रहे, कोई तरीका नहीं है। जब तोड़ा जा रहा है, जब दुश्मनी है, तो आप शिनाख्त कीजिए कि कौन है जो तोड़ रहा है। यकीनन जी अब आप तो शिनाख्त करते ही नहीं, समझ ही नहीं रहे आप क्या हो रहा। जी तो ऐसे मौके पे बल्दिया कहती है अब हम नहीं लगाएंगे, जी अब आप कुछ दिन जरा सा अंधेरे में रहिए तो समझ में आए कि हाँ ये जो बल्दिया लगा रही है उसकी कीमत क्या है, जी रोज टूट रहा है, रोज टूट रहा है, अब आप जाइए थोड़ा सा टकरा जाइए, थोड़ा गिरिए पड़िए, तब समझ में आए कि हाँ क्या कहते हैं ये रोशनी का जो इंतजाम बल्दिया ने किया है पूरा, यहां से वहां तक, यानी मेन जहां से लाइट सप्लाई होती है वहां से वहां तक कनेक्शन लाए, खंबा गाड़ा, तमाम चीजें, या जिस तरह से भी सोलर लाइट रही तो उसको घुमाया, सब जाकर के लगाया, और आप लोग तोड़ते रहे, गिरा दे रहे। जी तो बल्दिया ने कहा भाई अब आप लोग जब तक टकराए गिरेंगे नहीं तब तक आपको एहसास नहीं होगा। जी अल्लाह ने नफाज कानून के मुस्तकिल रहबरों को भेजा, मौला अली को भेजा, इमाम हसन अलैहिस्सलाम को भेजा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को भेजा, जी लेकिन मुसलसल लोग इसकी कदर नहीं करते थे। गलती इशू किसकी थी, गलती इंसानों लोगों की। की थी, जी बिल्कुल गलती लोगों की थी कि जी पहचान नहीं रहे हैं, बिल्कुल रहबर को नहीं पहचान रहे हैं, जी कायद को नहीं पहचान रहे हैं, जी अपने मुसले को नहीं पहचान रहे हैं, जी या इस दौर में कह लीजिए अपने मर्जा को नहीं पहचान रहे हैं, वली जी फकी को नहीं पहचान रहे। जी तो इस वजह से ऐसी सूरत में परेशानियां पैदा होंगी जी कि जब आप कायद को या अपने मर्जा, अपने आलम को, अपने वली फकी को नहीं आप समझ रहे हैं, जी तो आप जाइए परेशान होइए। अरे भाई आप एक शहर में, जी मैं रोक के मौजू से हट के एक जुमला कह रहा, आप एक शहर में रहते हैं बगैर किसी निजाम, बगैर उसूल के नहीं रह सकते, घर में आप रहें, अगर कोई जिम्मेदार घर का ना हो, वली और सरपरस्त ना हो, जी तो घर आगे नहीं बढ़ सकता है, तो आप बगैर मर्जा, बगैर आलम, बगैर कायद, बगैर रहबर, बगैर वली फकी के कैसे रह सकते। जी और अगर रह रहे हैं तो जुल्म मुस्तम सही है। तो उसी तरह से अल्लाह ने देखा कि मुस्तकिल रहबरों का इंतजाम किया, हादियों का इंतजाम किया, सबको भेजते रहे, सबको कत्ल करते रहे, और जो चाहने वाले सो कॉल्ड हैं वो भी सोते रहे। अरे भाई अब आप इससे बढ़ के क्या हो सकता है कि इमाम हुसैन सलाम का सर नोके नेजा पे आवाज दे रहा है, कुरान पढ़ रहा है, लोगों के कान पे जू नहीं रुक रही है, बेशक मस्जिद कूफा में नमाजियों के ऊपर शरबत लगाई गई, लोगों के कान पे जू नहीं लग रही है, बेशक शफाकियत से जहर दिया गया, तमाम मासूमीन को, तमाम लोगों को कत्ल किया गया, लेकिन लोग देख नहीं रहे। बेशक इसका मतलब यह कि लोग
खुद नहीं चाहते हैं कि हमें सुकून से हमारा रास्ता रोशन रहे, हमको टकराव परेशानियां खलफसार ना हो। तो जब तक लोग इस हद तक बेदार न होंगे, जब तक गफलत से आंखें नहीं खुलेंगी, तब तक वो हिदायत का मनारे नूर रोशन नहीं, रज़ा पर्दा हटा के रोशनी नहीं फैलाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक। लिहाजा हमें मुजहज होना चाहिए। आज सऊदी अरब को बिगड़ रहा है ईरान के ऊपर कि साहब ये ईरानी इमाम मेहदी के सिपाही है, ये उनको हवाले हुकूमत करेंगे जी। ये क्यों कर रहा है? वो जान रहा है कि ये सारे लोग ईरान में या इराक में तमाम उलमा जो लगे हुए हैं, ये सब इमाम की गैबत को जल्दी से खत्म करके उनके हाथ में ये ऐसे असबाब पैदा करें कि इमाम आए तो फौरन किसी ने अगर देखा तो बस उसकी खैरियत नहीं। इस तरह से क्या कहते हैं, इमाम का इस्तकबाल करने के लिए तैयारी करनी पड़ेगी। तो अब जब इमाम वहां से जहूर करेंगे तो वहां कुछ लोग उनके मुकाबले पे आएंगे जी, समझ रहे हैं आप जी। फौरन जैसे ही इमाम अपना ऐलान करेंगे तो कुछ लोग उनसे हुजूम करेंगे उनके ऊपर, तो इमाम उनसे पहले लड़ाई करेंगे, जंग करेंगे और फिर उनको हटाएंगे जी। और फिर उसके बाद क्या कहते हैं आपके बैत के लिए, फिर उसके बाद वो लोगों को खुदा की तरफ दावत देंगे कि भाई खुदा एक है, खुदा को मानो, खुदा को समझो, अदालत और इंसाफ से रहो। और उसके बाद फिर रुकन और यानी खाने काबा के हजरे अस्वद के पास आकर टेक लगाने जी। और उसके बाद वहां तकरीर करेंगे पूरी तौर पर, यानी उस पर पहला जुमला होगा जो तकरीर का रवायत की रोशनी में, बकियतुल्लाह खैरुन लकुम इन कुंतुम मुमिनीन। सुभान अल्लाह, बेशक। यानी अल्लाह की तरफ से जो हुज्जत दलील है वही तुम्हारे लिए बेहतर है, जो अल्लाह की तरफ से हुज्जत दलील है वही तुम्हारे लिए बेहतर है। किसके कौन, अगर तुम मोमिनीन में से हो, अगर तुम मोमिनीन में से हो, इसका मतलब यह है कि मोमिन होना, मोमिन ही इस बात को तस्लीम करेगा कि हाँ अल्लाह का बकिया, अल्लाह की हुज्जत कौन है, बेशक अल्लाह की हुज्जत क्या है। लिहाजा मोमिन बढ़ के उस पर आपके दस्त मुबारक पर बैत करेंगे, करीब आएंगे उस वक्त जो जिसके हाथ में कलीद होगी खाने काबा की, जो खाने काबा का जिम्मेदार होगा वो बड़ा खायन होगा जी, खराब जी, खाने काबा लूट घसोट मचाने वाला जी। तो खाने काबा में लूट घसोट मचाने वाला ये खायन जो गिरोह है ये बनी शैबा का गिरोह होगा जी, ये बनी शैबा का गिरोह होगा। फिर उस इमाम इस तकरीर के बाद जब लोग बैत करेंगे तो बनी शैबा के गिरोह के ये लोग नहीं आएंगे बैत करने, तो इनके यहाँ जाके इनसे बैत का मुतालबा करेंगे और ये नहीं करेंगे तो फिर इनका कलाकमा होना है जी। हाँ जी। और उसके बाद फिर इमाम रुकन और मकाम के दरमियान यानी खाने काबा में चार रिकत नमाज अदा करेंगे जी। चार रिकत नमाज अदा करेंगे, फिर उसके बाद वो मदीना के लिए निकल जाएंगे जी। और तमाम जगहों पर अपने अपने नुमाइंदे भेजेंगे कि जाइए, यानी खुद खाने काबा से भी जब जाएंगे तो वहां एक नुमाइंदा छोड़ के जाएंगे जी। एक अपना यानी अपनी तरफ का जिसे कहिए गवर्नर जी। बना के जाएंगे और फिर मदीने की तरफ निकलेंगे। इसी तरह पूरी दुनिया में अपने अपने नुमाइंदों को भेजेंगे जी। तो अब ये सीधी सीधी बात है, मैं एक जुमला अर्ज करना चाहता हूँ कि इमाम ये सारे इकदाम करेंगे, अगर हम आप ये सारे इकदाम के लिए पहले से इमाम के लिए तैयार कर देंगे तो इमाम खुश नहीं होंगे। सुभान अल्लाह, बेशक। लिहाजा इमाम जो काम करेंगे वो सारा काम जिसका निचोड़ यही है कि वो इमाम पूरी कायनात में अदलोदात को जादू से नहीं यानी वर्क करके फैलाएंगे जी, अमल से फैलाएंगे। अच्छा तो जादू करने, वरना फिर ये सब जरूरत ही क्या थी, पूरा एक सिस्टम की, सिस्टम नहीं एक सिस्टम तरीके से होगा कि कैसे कैसे लोगों को बुलाया जाएगा, समझाया जाएगा, बैठ कराई जाएगी। और जो लोग फिक्री तौर पर मुनहरिफ हैं, गलत हैं, आज इस दुनिया में भी उनको जीने का हक नहीं है जी। तो उस वक्त इमाम अगर इमाम की तलवार से अगर वो खत्म होंगे तो कोई हर्ज नहीं। एक रवायती भी कही जाती है कि उलमा मारे जाएंगे इमाम के
अरे बाबा इस पर जोर क्यों है, उलमा मारे जाएंगे। उलमा के लिए जहां बहुत सी रवायतें मिलती हैं कि उलमा ना होते तो हमारा दीन आगे नहीं बढ़ता, उलमा की वजह से हमारा दीन है। उलमा जो मारे जाएंगे यकीनन हर वो जानकार होगा जो इमाम को और खुदा रसूल को जानता हो और उसके बाद उनकी बैत न करता हो। अब बताइए क्या जो मुंजी आलम जानते हैं, क्या वो अगर उनके सामने जहूर हो गया कि हम उंजाल ये कह भी रहे हैं कि हम अदालत फैलाने आ रहे हैं, तो फिर अगर वो नहीं मानेंगे तो कत्ल किए जाएंगे कि नहीं कत्ल किए जाएंगे जी। या जो भी गैर मजहब के लोग हैं वो लोगों के सामने एक आदमी कह रहा है कि हम अदालत फैलाएंगे और दूसरा कोई ऐसा है नहीं कि भाई अगर कोई दूसरा दावेदार हो तो आदमी मतलब कहे भाई दो दावेदार हम कैसे माने जी। है जी, तो अब ये दावेदार जो होगा तो उसकी दावा मानना पड़ेगा जी। और नहीं मानना पड़ेगा तो इसका मतलब ये लोग क्या कहते हैं, ये लोग रास्ते में खलल ईजाद करने वाले हैं जी। ये लोग हर अच्छाइयों को खराब करने वाले हैं। तो वो कोई शिया उलमा नहीं जरूरी हो सकते हैं, तो वो क्या कहते हैं, वो आपके वहाबी उलमा हो सकते हैं, मुनहरिफ उलमा हो सकते हैं, नासिबी उलमा हो सकते हैं, खारिजी उलमा हो सकते हैं, ये सब उलमा हो सकते हैं। उलमा के लिए थोड़ी कि उलमा जहां लिख गया वहां से शिया ही उलमा मुराद है, हर तरह का साइंस का आलिम मुराद हो सकता है। पढ़ा लिखा आदमी समझ रहा है कि साइंस का इस्तेमाल उसी वक्त तक सही हो सकता है जब तक कि अदल ना हो, जब अदल नहीं तो साइंस का इस्तेमाल कैसे सही होगा जी। और उसके बाद भी वो अदल को फैलाने वाले के खिलाफ रहे तो इसका मतलब वो भी कत्ल किया जाएगा, चाहे कितना बड़ा आदमी हो, मुफक्किर हो, क्यों ना हो जी। बिल्कुल, तो ये तसव्वुर के उलमा कत्ल किए जाएंगे, उलमा से ज़हन में ये आना कि शिया उलमा कत्ल किए जाएंगे ये गलत है। शिया में भी अगर कुछ मुनरिफ होंगे तो थोड़े बहुत वो भी मारे जाएंगे, क्या परेशानी। बिल्कुल यकीनन जी। और जी किबला, सवालात तो जितने बहरहाल आपने आपके खिदमत में पेश करने थे वो कर लिए। आखिर में अगर आप इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के उनवान से कोई मैसेज नाज़रीन के लिए देना चाहें, दो मिनट का मैसेज, तो बिस्मिल्लाह कीजिए। सबसे बड़ा मैसेज मेरा नाज़रीन, तमाम नाज़रीन के लिए ये है कि हर वो तहरीक, हर वो लोग कि जो इमाम ज़माना के नाम पर गलत तरीक़ा अख्तियार कर रहे हैं और दीन और शरीयत और आज़ादारी सईद उशा के खिलाफ काम कर रहे हैं, ऐसे लोगों को बाइकाट होना चाहिए। एक दूसरा काम ये होना चाहिए कि इमाम ज़माना के इस्तकबाल के लिए हमें अमली, कौली, फिक्री, जहनी, इकनॉमिकल या दूसरी मैदान में खूब इल्म हासिल करके सबसे पहली लाइन में होना चाहिए, फर्स्ट लाइन में। दुनिया में अगर देखा जाए कि साहब फर्स्ट लाइन में कौन का, इमाम ज़माना की ये मानने वाले लोग जो है, जो शिया कहलाते हैं, ये सारे लोग फर्स्ट लाइन में, ये बेहतरीन जानकार, बेहतरीन क्या कहते हैं साइंसदान, बेहतरीन टीचर, बेहतरीन प्रोफेसर, बेहतरीन डॉक्टर, बेहतरीन यानी सब फर्स्ट कैटेगरी के लोग हो। हाँ, कोई थर्ड और सेकंड नहीं, पहली लाइन में सब दिखाई दे। कौन है कहा, पहली लाइन के सब इमाम ज़माना के सिपाही है, हर शोबे के लोग जी। तो ये हमारा पैगाम है कि हम इमाम के नाम पे जो भी काम हो रहा है, बहुत सी हुकूमतें ऐसा काम कर रही हैं इमाम के नाम पे, क्योंकि इमाम की हुकूमत की मुखालफत करनी है, इमाम की हुकूमत होनी है, तो उसके लिए हर वो जगह जहां से भी इमाम की हुकूमत या इमाम के अकदार या इमाम के बताए हुए फरहंग के ऊपर इजरा हो रहा है, बयान हो रहा है, चाहे वो इराक। मौला आपको सलामत रखे, आपके नहायत ही ममनून और मशकूर है कि आप तशरीफ लाए और नहायत ही मुफीद गुफ्तगु फरमाई। अल्लाह कबूल फरमाए हमारी इस गुफ्तगु को, और अगर कोई भी जुमला अल्लाह और इमाम ज़मान के मिजाज के या शरीयत के मिजाज के खिलाफ हो तो मैं उसके हुजूर में उज़्र-ख़्वाह हूँ, और ताकि मेरी बात से किसी को कोई तकलीफ और दीन में कोई कमी और परेशानी न पैदा हो। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, और आप सबके शुक्रगुजार हैं। मौला आपको सलामत रखें, मौला सलामत रखें, इल्तिमास से दुआ, फी अमानिल्लाह, फी अमानिल्लाह, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। जी ये थे हमारे साथ मौलाना सैयद सफदर हुसैन जैदी जौनपुर से, अच्छी गुफ्तगू इन्होंने भी फरमाई और बहुत ही अच्छे और दकीक नुकात की तरफ इन्होंने इशारा फरमाया, जो कि इस दौर में ज़रूरी भी है कि हम उसमें से सबसे जो मुहिम चीज़ है, ज़ाहिर है कि जो हमारी जो ज़िम्मेदारियां हैं इस दौर में, वो ज़िम्मेदारियों पे हमें अमल पैरा होना पड़ेगा,
और ज़िम्मेदारियों में सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी हमारी यही है कि हम इंतज़ार व मुंतज़रीन इमाम ज़माना अलैहि सलाम में से हो, यानी इंतज़ार की हमारी कुछ रविश होनी चाहिए और लोगों को भी ताकि पता चल जाए कि ये मुंतज़रीन में से हैं। ये नहीं कि हमारे कुछ आमाल की वजह से, हमारे कुछ गलत गलतियों की वजह से मज़हब अहले बैत के ऊपर कोई आंच आ जाए, चूँकि ख़ुद इमाम ने फरमाया कि कूनू लना ज़ैनन वला तकूनू शैना, हमारे लिए आप बायस फ़ख्र बनो, हमारे लिए कहीं आप बायस ज़िलत न बन जाओ, हमारे लिए कोई आप बायस आर न बन जाओ कि लोग ये कहें कि ये मज़हब अहले बैत के लोग हैं। तो मज़हब इमामिया नहायत ही पाक और नहायत ही, जिसको कहा जाए कि इसमें पाकी पाकीज़गी के अलावा और कुछ है ही नहीं, तो हमें बहुत ज़्यादा इन चीज़ों में दिक्कत करनी पड़ेगी कि खुदा न खास्ता कोई ऐसे काम करे कि अपने आप को मुहिब्बान अहले बैत भी कहें, अपने आप को शिया इसना शरी भी कहें, अपने आप को शियायान हैदर करार भी कहें, और फिर कुछ ऐसे नाजीबा काम हमसे सरजद हो जाए कि जो ऐनी ही शैतान के काम हो, जिसको कहा जाए। तो इस किस्म की चीज़ों से हमें परहेज़ करनी पड़ेगी। सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी हमारी ये है, चूँकि ज़ाहिर है कि इमाम बज़ाहिर दुनिया में तशरीफ़ फरमा नहीं है, है इसमें कोई शक नहीं है, अगर हुज्जत खुदा से ज़मीन खाली हो जाए तो निज़ाम दरहम बरहम हो जाए, इमाम मौजूद हैं लेकिन हर बंदे की रसाई वहाँ तक नहीं हो सकती, इसी को तो गैबत कहते हैं। तो इमाम पर्दे गैबत में है, और इस दौर में जो हमारी सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है वो ये है कि मज़हब हक्का के लिए हमने सर मज़हब हक्का का बुलंद करना है, ना कि उसको खुदा न खास्ता हमारे कुछ कामों की वजह से कोई नुकसान न पहुँचाए और लोगों का तमस्खुर ना हो जाए, कई लोगों का मजाक ना हो जाए। तो ये सब चीज़ें बहरहाल हमें दकीक जो है वो इन पर अमल पैरा होना पड़ेगा, और इसमें एक नहायत ही मुहिम नुक्ता ये है कि अपनी तरफ से दीन में कोई इजादात न करें, अपनी तरफ से कोई इजादात न करें, महज इसके खातिर बाज़ लोग ये तवजीह कर देते हैं, बाज़ लोग इस हदर कदर तवजीह कर देते हैं कि ये काम हम इस वजह से तर्क कर रहे हैं कि लोग कुफार हमारे ऊपर हंस रहे हैं। तो ये नहायत ही अजीब है, नहायत अजीब है। कुफार तो आपकी नमाज के ऊपर भी हंसेंगे, कुफार तो आपके रोज़े के ऊपर भी हंसते हैं, कुफार तो आपके हज के ऊपर भी हंसते हैं, वो तो आपको वैसे भी फजूल खर्च ही कह रहा है, वो तो आपको हर हर चीज़ पे हंसेगा। अगर हम कुफार की तरफ जाएंगे, नवासिब की तरफ जाएंगे, तो नवासिब और कुफार और ये जो मुनहरफ फिरक है, ये लोग तो वैसे भी आपके ऊपर इन्होंने मजाक उड़ा नहीं है। तो हमें नहायत ही दिक्कत के साथ काम करना पड़ेगा, और वो ये है कि हम कोई ऐसे काम न करें कि उससे इमाम को तकलीफ़ हो जाए, उससे इमाम को तकलीफ़ हो जाए। अहले बैत का नाम हमने बुलंद करना है, कोशिश करनी है, वो वैसे बुलंद है, अल्लाह ने उसको बुलंद कर दिया है, हम कौन होते हैं उसको बुलंद करने वाले, लेकिन कोशिश अपनी ज़रूर करनी है। अब इस कोशिश के लिए हमें ज़ाहिर है कि कुछ ना कुछ अपनी जो जो नफसानी ख्वाहिशात हैं, जो नफसानी हमारे ख्वाहिशात हैं, उसको छोड़ना पड़ेगा, उसको तर्क करना पड़ेगा, और ये ज़रूरी है कि हम उस नफसानी ख्वाहिशात को छोड़ दें और राह अहले बैत और राह खुदा की तरफ जाके गामजन हो जाए। वाअ्तसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू, हमें अल्लाह की रस्सी को पकड़ना है और आगे जाना है, और तकवा का रास्ता इख्तियार करना है। ये नहीं कि किसी के साथ हमारी कोई ज़ाती दुश्मनी है, चूँकि इमाम के लिए ज़ाहिर है कि इमाम इज़्न इलाही व इज़्न इमाम, इमाम ज़ाहिर है कि जब तशरीफ़ वो इज़्नुल्लाह से ही तशरीफ़ लाएंगे तो वो और चीज़ है, लेकिन हाँ कुछ अहादीस हमारे पास मौजूद है, चूँकि इससे अंदाज़ा हो रहा है कि इमाम का ज़हूर भी हमारे साथ मरबूत है, किसी हद तक मरबूत है। फरमाया लौकाना फ़ीकुम इद्दत अहल बदर लकाम कायमुना, फरमाया कि अगर अहले बदर के बराबर लोग आपके पास होते तो इमाम तशरीफ़ लाते। तो बदर में कितने लोग थे? 313 लोग वहाँ पर मौजूद थे,
और 313 लोग अगर होते तो इमाम तशरीफ़ लाते, इसकी बहुत सारी तौजीहात की जा सकती है। इंशाल्लाह उल अज़ीज़ इन्हीं गुफ्तगू को आगे हम इंशाल्लाह बढ़ाएंगे। अब के लिए वक्त जो है वो प्रोग्राम का ख़त्म हुआ चाहता है, और इंशाल्लाह उल अज़ीज़ अगले एपिसोड में आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। अल्लाहुम्मा अज्जल लिवलीयकल फ़रज।